गाड़ी आई है, देख लीजिए। इसमें P0313 का फॉल्ट कोड बन रहा था। और देखिए इसको स्टार्ट करते हैं। चेक लाइट भी आ रही है, एक्सीलेटर काम कर रहा है, लेकिन रेस हो जा रही है गाड़ी। और अचानक से आरपीएम डाउन हो रहा है और एक्सीलेटर छोड़ा है, मिस फायरिंग कर रहा है। देख लीजिए कितना मिस फायरिंग कर रहा है। 2 नंबर इसका कॉइल काम नहीं कर रहा है, सिलेंडर कॉइल भी चेंज करके देख लिए हैं लोग। इसका फ्यूल मोटर भी चेंज कर दिए हैं लोग, देख लीजिए ये रहा। फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है। फाइनली अब इसका हेड खोल कर देखेंगे। इंजेक्टर भी क्लीन हो चुका है, तीनों कॉइल चेंज कर दिए हैं लोग। दूसरा गाड़ी का था, कॉइल लगा कर चेक किए हैं लोग। क्रैंक सेंसर, मैप सेंसर, थ्रोटल बॉडी पूरा साफ करके देख लिए लोग, चेंज करके देख लिए लोग, लेकिन सेम प्रॉब्लम है। देख लीजिए 2 नंबर सिलेंडर काम नहीं कर रहा है इसका, 3 नंबर काम कर रहा है। फाइनली इसका हेड उतारेंगे। स्पार्क कर रहा है 2 नंबर में, करंट आ रहा है, प्लग पर भी करंट आ रहा है। देख लीजिए न्यू कॉइल 3 लाकर भी चेंज कर दिए, लेकिन प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है। तो फाइनली हेड खोलेंगे। हेड खोलने के लिए सबसे पहले इस मिनी फुट को हटाएंगे, उसके बाद टैपेट कवर को हटाएंगे, उसके बाद इधर से नीचे चैम्बर जो होता है मोबिल वाइल पेन उसको खोलेंगे, उसके बाद टाइमिंग प्लेट होता है उसको खोलेंगे, तो हेड अपना बाहर आ जाएगा। देख लीजिए पूरा थ्रोटल बॉडी भी क्लीन हो चुका है, फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है। एक्सीलेटर पैडल भी चेंज किए थे लोग। गाड़ी एक बैक एक्सीलेटर छोड़ दे रही है और एक्सीलेटर काम नहीं कर रही है। P0313 का फॉल्ट कोड बन रहा है, मिसफायर डिटेक्टेड, लो फ्यूल लेवल, जिसके कारण मैंने मोटर भी चेंज कर दिया, फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। तो फाइनली हेड खोलेंगे लोग। ये जो सिलेंडर है वो 1 नंबर जो है हल्का काम कर रहा है, 2 नंबर बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है और 3 नंबर जो है थोड़ा काम कर रहा है 1-2 की अपेक्षा। मिनी फोर्ट खुल चुका है, देख लीजिए। इंजेक्टर मिनी फोर्ट खुल चुका है, मिनी फोर्ट खुल चुका, देख लीजिए। अब इसको टैपिट कवर खोलेंगे। टैपिट कवर प्लास्टिक का होता है, तो इसको बहुत आराम से निकालना होगा, वरना टूट भी सकता है। जितना राउंड का 8 नंबर बोल्ट है ये वाला, सबको खोलेंगे। इसके अंदर भी होता है एक और इसके अंदर भी 2, ठीक है। चैम्बर खुल रहा है, वाइल पेन खुल चुका है, देख लीजिए। 16 नंबर गोटी लगता है इसमें, सेंसर का गोटी। इधर से अल्टरनेटर हट जाएगा। वाटर पम्प खुल चुका है, देख लीजिए। यहाँ पे टेयर का हैंडल देख लीजिए। फाइनली टाइमिंग प्लेट खुल चुका है, निकालिए टाइमिंग प्लेट। उसके बाद टाइमिंग चेन खुलेगा, उसके बाद कैम, तब हेड खोलेंगे। देख लीजिए हेड का बोल्ट 10 नंबर होता है, 12 पल वाला। हेड खुल रहा है, देख लीजिए, उतर चुका है, देख लीजिए। रखो रखो रखो। हेड निकल चुका है बाहर। इसका ये वाला भाल दिखता। कन्वर्टर जो है इसका टूट चुका है, कन्वर्टर टूट चुका है, देख लीजिए। कन्वर्टर टूट चुका है, देखिए। हेड कंप्लीट कर रहे हैं लोग। इसका 2 भाल लीक था और कन्वर्टर जो था वो एथी हो गया था, क्रैक हो चुका था। क्यों जी, सही है ना? सही है। इसको आप फिटिंग करके स्टार्ट करके देखें प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं। कंप्लीट हो चुका है।
मिसिंग उसिंग कुछ नहीं है। 2 नंबर काम कर रहा है, देख लीजिए, काम कर रहा है 2 नंबर।